छठवां पद है नौका विहार सुमित्रानंदन पद कि ज्यों ज्यों लगती है नाव पार उर्मे आलोकित सत विचार। कवि पंत नौका विहार के लिए चांदनी रात के प्रथम प्रहर में गए थे और उस चांदनी रात में गंगा का सौंदर्य कितना मनोरम था। गंगा के वे दोनों किनारे कितने मनोहारी थे। या गंगा जल में पड़ने वाली चंद्रमा की चंचल किरणें कितना मनोरम दृश्य उत्पन्न कर रही थी। उस सब का वर्णन कवि पंत ने नौका विहार में किया। किंतु अंत में जब कवि नौका विहार करते समय वापस आता, घाट की तरफ वापस आता है, तो उसके मन में बहुत सारे विचार उत्पन्न होने लगते हैं। उन विचारों का बहुत ही सुंदर चित्रण कवि पंत ने इस पद में किया है। देखेंगे कि ज्यों ज्यों लगती है नाव पार, कवि पंत कह रहे हैं कि ज्यों ज्यों हमारी नाव दूसरे घाट की तरफ बढ़ती है, त्यों त्यों में आलोकित सत विचार, कि हमारे हृदय में सैकड़ों विचार उत्पन्न होने लगते। कवि पंत कह रहे हैं कि जो जो हमारी नाव दूसरी घाट की तरफ बढ़ती है, त्यों त्यों हमारे हृदय में सैकड़ों विचार उत्पन्न होने लगते हैं। इस धारा सा ही जग का क्रम। कवि कह रहा है कि इस जलधारा के समान ही इस संसार का क्रम है, क्योंकि यह जलधारा निरंतर बहती रहती है। जैसे नाव के चलने से जो जल खाली स्थान होता है, पीछे से आने वाला जल उस स्थान को भर देता है। उसी तरह इस जीवन का क्रम है। शाश्वत इस जीवन का उद्गम, इस जीवन का उद्गम भी शाश्वत है, सत्य है। शाश्वत है गति, शाश्वत संगम। कवि कह रहा है कि जीवन का गति शाश्वत है, उसका मिलन शाश्वत है, शाश्वत नभ का नीला विकास। कवि कह रहा है जो नीला आकाश है वो अभी शाश्वत है, नीले आकाश का विस्तार भी शाश्वत है। शाश्वत शस्य का यह रजत हास। कवि कह रहा है यदि चंद्रमा की जो चांदनी हंसी है वो अभी शाश्वत है। शाश्वत लघु लहरों का विलास, और गंगा में उठने वाली छोटी छोटी लहरों का विलास भी शाश्वत है। तो हे जग जीवन के कर्णधार, कभी भावनाओं में डूब जाता है और ईश्वर को संबोधित करते हुए कहता है कि हे भगवान, चिर जन्म मरण के आर पार, जिस तरह से जन्म के पश्चात सदैव मृत्यु और मृत्यु के पश्चात सदैव जन्म है, उसी तरह शाश्वत जीवन नौका विहार। यह जो जीवन है वह नौका विहार के समान ही शाश्वत है। मैं भूल गया अस्तित्व ज्ञान, कभी भावनाओं में डूबा हुआ कभी कहता है कि मैं चिंतनशील होकर भी अपनी सत्ता को भूल गया।
जीवन का यह शाश्वत प्रमाण कि जीवन की शाश्वतता का प्रमाण ही मुझे अमरता प्रदान करता है। एक बार फिर देखेंगे, कवि पंत कह रहे हैं कि ज्यों ज्यों लगती है नाव पार उर्मे आलोकित सत्य विचार, कि ज्यों ज्यों हमारी नाव दूसरे घाट की तरफ बढ़ती है त्यों त्यों हमारे हृदय में सैकड़ों विचार उत्पन्न होने लगते हैं। इस धारा सा ही जग का क्रम, यानी गंगा की जलधारा के समान ही इस जीवन का क्रम है। जैसे नाव के चलने से जो जल खाली हो जाता है, पीछे से आने वाला जल उसको भर देता है, उसी तरह से यह जीवन है। जीवन का क्रम भी शाश्वत है। शाश्वत इस जीवन का उद्गम, जीवन का उद्गम भी शाश्वत है। शाश्वत है गति शाश्वत संगम, जीवन की गति और उसका मिलन भी शाश्वत है। शाश्वत नभ का नीला विकास, कवि पंत कह रहे हैं इस नीले आकाश का विस्तार भी शाश्वत है। शाश्वत सस का यह रजत हास, और चंद्रमा की यह चांदनी हंसी भी शाश्वत है, सत्य है। शाश्वत लघु लहरों का विलास, और छोटी छोटी लहरों का विलास भी शाश्वत है। हे जग जीवन के कर्णधार, कवि कह रहा है किस जीवन रूपी नौका को पार करने वाले हे भगवान, चिर जन्म मरण के आर पार, कि जिस तरह से जन्म के पश्चात सदैव मृत्यु और मृत्यु के पश्चात सदैव जन्म निश्चित है, उसी तरह से यह जीवन रूपी नौका विहार भी शाश्वत है। मैं भूल गया अस्तित्व ज्ञान, कभी भावनाओं में डूब जाता है और कहता है कि मैं चिंतनशील होते हुए भी अपनी सत्ता को भूल गया। कि जीवन का यह शाश्वत प्रमाण, यानी जीवन का जो शाश्वत प्रमाण है, जो शाश्वतता प्रदान करने वाला प्रमाण मुझे अमरता प्रदान करता है, मैं अपनी अज्ञानता के कारण भूल गया।